This is Rohit Ra. Welcome to all to my channel, The Lawyer's Web. Today in this video, we are going to talk about contract, very important contract of Indian Contract Act 1872. That is contract of indemnity, and that is enshrined under Section 124 of Indian Contract Act. In this video, we are going to discuss about Section 124 with the help of example. Section 125 that talks about rights of indemnity holder when sued. Third, about some of the judicial precedent on the concept of contract of indemnity. And lastly, we will talk about the time when the indemnifier's liability commenced, or what's the actual time and what's the viewpoint of different courts upon the commencement of time of indemnifier's liability. So these are the different things, and these are the sequence through which we are going to discuss in this particular video. So without wasting a lot of time, so let's proceed with the explanation of Section 124. Section 124 that talks about the contract of indemnity. Before proceeding with the bare reading of Section 124 of Indian Contract Act, let's first understand what indemnity actually means. Indemnity means to compensate the loss. So the meaning of the term indemnity itself clarifies what is going to be included under the contract of indemnity. But if we go through the bare reading of contract of indemnity, so a contract by which one party promises to save the other from loss that is caused to him by the conduct of the promisor himself or by the conduct of any other person is called contract of indemnity. So basically iska matlab ye hai ki jahan ek aisa contract jahan pe ek party jise hum indemnifier ke naam se jante hain wo promise karta hai dusre party se jise indemnity holder ke naam se jana jata hai ki agar aapko koi loss hota hai kisi ki conduct ke dwara either by the promisor himself or by the conduct of any third person to wo us loss ko compensate karega. सो यही एक बेसिक आइडिया होता है कॉन्ट्रैक्ट ऑफ इंडेमनिटी का. तो एक एग्जांपल, चलिए एक हाइपोथेटिकल एग्जांपल लेते हैं कि लाइक अगर पढ़ते हैं द कॉन्ट्रैक्ट टू इंडेमनिफाई बी अगेंस्ट द कॉन्सिक्वेंसेज ऑफ एनी प्रोसीडिंग्स विच सी मे टेक अगेंस्ट बी इन रिस्पेक्ट ऑफ ए सर्टेन सम ऑफ रुपीज 200. सो अगर ए जो है वो बी को ये इंडेमनिफाई ये प्रॉमिस करता है कि अगर सी जो कि एक प्रोसीडिंग चल रहा है, एक सूट चल रहा है बिटवीन बी एंड सी, अगर वहाँ पे जो भी कंसिक्वेंसेज होता है आइदर इफ इन द एंड द कंसिक्वेंसेज वेयर जो बी होता है अगर उसे लॉस सफर करता है तो वो उस लॉस को कंपनसेट करेगा बी अगर जो भी कंसिक्वेंसेज होगा उस सूट का. तो ये बेसिक एक आइडिया होता है कॉन्ट्रैक्ट ऑफ इंडेमनिटी का. कॉन्ट्रैक्ट ऑफ इंडेमनिटी होता है इसमें बेसिकली दो पार्टी इन्वॉल्व होते हैं, पहला इंडेमनिफायर एंड सेकंड इंडेमनिटी होल्डर. सो क्या होता है इंडेमनिफायर एंड क्या होता है इंडेमनिटी होल्डर? तो इंडेमनिफायर एक ऐसा पर्सन होता है जो कि प्रॉमिस करता है टू मेक गुड द लॉस डैट इज सफर्ड बाई द इंडेमनिटी होल्डर. तो इंडेमनिफायर जो होता है वो इंडेमनिटी होल्डर को बोलता है और प्रॉमिस करता है कि अगर आपको कोई लॉस अगर फ्यूचर में या कभी भी सफर करते हैं तो वो उस लॉस को कंपनसेट करेगा. एंड ऑन द अदर हैंड द इफ वी टॉक अबाउट द इंडेमनिटी होल्डर, तो इंडेमनिटी होल्डर वो पर्सन होता है जिसे इंडेमनिफायर प्रॉमिस करता है कि अगर वो कोई लॉस फेस करते हैं तो वो उस लॉस को कंपनसेट करेगा. तो The person whose loss is to be made good or the person who suffered loss and compensated by the indemnifier is known as indemnity holder. तो ये दो पार्टी बेसिकली इन्वॉल्व होते हैं और कॉन्ट्रैक्ट ऑफ इंडेमनिटी में. उसके बाद अगर देखते हैं सेक्शन 125 ऑफ इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट जो कि बात करता है राइट्स ऑफ इंडेमनिटी होल्डर व्हेन सू. नाउ सेक्शन 125 जो होता है वो डील करता है दैट राइट ऑफ इंडेमनिटी होल्डर व्हेन सूड, एंड अकॉर्डिंग टू दैट पर्टिकुलर इफ वी एनालाइज और इफ वी इंटरप्रेट सेक्शन 125 दैट क्लियरली से दैट
जो इंडेमनिटी होल्डर होता है वो इंटाइटल्ड होता है टू बी कंपनसेटेड फ्रॉम द इंडेमनिफायर। एंड यहाँ पे सेक्शन 125 जो होता है वो बताता है कि किन किन सर्कमस्टांसेज में होते हैं जहाँ पे जो इंडेमनिफायर है वो कंपनसेट करते हैं इंडेमनिटी होल्डर को, या हम लोग ये भी कह सकते हैं इंडेमनिटी होल्डर कंपनसेट किए जाते हैं इंडेमनिफायर के द्वारा। तो तीन ऐसे कंडीशन होते हैं और तीन ऐसे सर्कमस्टांसेज होते हैं जहाँ पे जो इंडेमनिफायर होते हैं वो कंपनसेट करते हैं इंडेमनिटी होल्डर के लॉस को। तो सबसे पहला जो कंडीशन होता है वो होता है जहाँ पे हम बात करते हैं ऑल डैमेजेज विच ही मे बी कंपेल्ड टू पे इन अ सूट इन रिस्पेक्ट ऑफ एनी मैटर टू विच द प्रॉमिस टू इंडेमनिफाई अप्लाई। तो अगर इसके बेयर रीडिंग से ही अगर आप जाते हैं तो इसका मतलब यही मतलब होता है कि अगर अगर मैं इंडेमनिफायर हूँ और मैंने किसी एक पर्सन को ये प्रॉमिस किया है कि अगर कुछ जो भी डैमेजेस फेस करते हैं, अगर वो जिसे मैंने प्रॉमिस किया जो कि इंडेमनिटी होल्डर हैं, कि अगर वो कोई भी डैमेज अगर फेस करते हैं सफ़र करते हैं एक लीगल सूट में एक लीगल प्रोसीडिंग में, तो मैं उस पर्टिकुलर डैमेजेस को कंपनसेट करूँगा। Now, the second point states that all cost which he may be compelled to pay in bringing or defending suit. दूसरा जो circumstances होता है वहाँ पे ये होता है कि indemnifier जो होता है वो indemnity holder को ये बोलता है, promise करता है कि जो भी cost आपका लगता है in bringing or defending such suits, अगर कोई legal suits अगर indemnity holder जो है वो अगर defend कर रहे हैं या उन्हें कोई कोई लीगल प्रोसीडिंग या लीगल सूट अगर किसी दूसरे पर्सन के अगेंस्ट अगर उन्हें ब्रिंग करना है, तो उसे लाने में और उसे डिफेंड करने में जो भी उनका कॉस्ट लगता है वो जो इंडेमनिफायर है वो उसे कंपनसेट करेंगे। तो ये होता है सेकेंड सर्कमस्टांसेस जहाँ पे इंडेमनिफायर कंपनसेट करते हैं इंडेमनिटी होल्डर को। और लास्टली द थर्ड जो पॉइंटर होते हैं, All sums which he may have paid under the terms of compromise of any such suit, the compromise should not be contrary to the orders of the indemnifier and should be prudent or authorized by the indemnifier. तो जो थर्ड पॉइंटर होते हैं वो बेसिकली ये बताता है कि अगर अगर कोई लीगल प्रोसीडिंग चल रहा है, लीगल सूट चल रहा है और वहाँ पर दोनों पार्टी जो उस सूट के दो पार्टी होते हैं वो दोनों पार्टी कॉम्प्रोमाइज करते हैं और उस कंप्रोमाइज में जो भी सम जो भी अ पर्टिकुलर अमाउंट ऑफ सम होता है जो अगर इंडेमनिटी होल्डर को पे करना होता है इन ऑर्डर ऑफ कॉम्प्रोमाइजिंग इन अ लीगल सूट, तो वो उस पर्टिकुलर अमाउंट ऑफ जो सम ऑफ अमाउंट होता है वो भी कंपनसेट कौन करेगा, इंडेमनिटी होल्डर, इंडेमनिफायर टू इंडेमनिटी होल्डर। तो ये तीन सर्कमस्टांसेज होते हैं जहाँ पे इंडेमनिफायर जो होते हैं वो कंपनसेट करते हैं इंडेमनिटी होल्डर को, और वी कैन से इंडेमनिटी होल्डर इज इंटाइटल्ड टू बी कंपनसेटेड बाय इंडेमनिफायर। नाउ चलिए आगे बढ़ते हैं, यहाँ अब हम बात करेंगे कुछ ऐसे केसेस के बारे में जो कि एक्ट करते हैं एज ए जुडिशियल प्रेसिडेंट ऑन द कॉन्सेप्ट ऑफ कॉन्ट्रैक्ट ऑफ इंडेमनिटी। तो जो सबसे पहले अगर हम बात करते हैं एक वेरी इंपॉर्टेंट और लैंडमार्क केस की, जो कि जिसे हम जानते हैं गोल्डस्टन डिस्काउंट कंपनी लिमिटेड वर्सेस क्लार्क के नाम से। ये जो केस है गोल्डस्टन डिस्काउंट कंपनी लिमिटेड वर्सेस क्लार्क, ये प्रोनाउंस किया गया था, ये डिलीवर किया गया था इन द ईयर 1967 में। तो अगर इसके डिसीजन से अगर हम जाते हैं और मतलब इसमें देखते हैं क्या हुआ था, तो ये इस पर्टिकुलर केस में ये हुआ था कि ए एंड बी दो पर्सन थे जो कि एक शॉप में एक दुकान में गए, जहाँ पे जो बी था उसने शॉपकीपर से ये कहा कि लेट ए हैव द गुड्स, आई विल सी यू पेड। तो वहाँ पे जो बी था उसने शॉपकीपर से दुकानदार से ये बोला कि उसे जो भी गुड्स लेना है लेने दो एंड मैं इंश्योर करता हूँ कि वो पर्टिकुलर अमाउंट पेड होगा, अगर वो नहीं पेड करते तो मैं पेड करूँगा, तुम्हें कोई लॉस नहीं होगा। तो यहाँ पे हम क्या देखें कि यहाँ पे ए और बी दो पार्टी हैं, ए क्या हो गया एक इंडेमनिटी होल्डर हो गया, बी क्या हो गया इंडेमनिफायर हो गया। क्यों?
बी प्रॉमिस कर रहा है टू कंपनसेट द लॉस। सो द पर्सन जो कि जो प्रॉमिस करते हैं कंपनसेट करने का लॉस, वो होते हैं इंडेमनीफायर एज वी हैव डिस्कस्ड, एंड जिसे कंपनसेट किया जाता है वो होते हैं इंडेमनिटी, और जिसे जिसे प्रॉमिस किया जाता है टू कंपनसेट वो कौन होता है? इंडेमनिटी होल्डर। सो यहाँ पे इंडेमनीफायर है बी और ए है इंडेमनिटी होल्डर। तो ये बेस इस केस में ये चीज हुआ था, और इसे कोर्ट ने क्लियरली रूप से ये हेल्ड किया था कि दिस पर्टिकुलर स्टेटमेंट और अ कॉन्ट्रैक्ट और द प्रॉमिस बिटवीन ए एंड बी विद दिस शॉपकीपर इज अ कॉन्ट्रैक्ट ऑफ इंडेमनिटी, क्योंकि यहाँ पे बी प्रॉमिस कर रहा है कंपनसेट करने को। नाउ उसके बाद हम देखेंगे उस बहुत ही लैंडमार्क जजमेंट जो कि एडमसन वर्सेस जार्विस में प्रोनाउंस किया गया था इन द ईयर 1927 में। इफ वी रीड ए ऑन द इंस्ट्रक्शन ऑफ टी सोल्ड सर्टेन कैटल बिलोंगिंग टू ओ हेल्ड ए लायबल फॉर इट एंड रिकवर डैमेजेस फ्रॉम ही ए फॉर सेलिंग इट, द कोर्ट हेल्ड दैट ए कुड रिकवर द लॉस फ्रॉम टी एज अ प्रॉमिस बाई टी टू ए फॉर एनी सच लॉस वुड बी इम्प्लाइड फ्रॉम हिज कंडक्ट। तो यहाँ पे बेयर रीडिंग से क्लियर है कि जो ए क्या है, टी के इंस्ट्रक्शन पे जो भी जो सर्टेन कैटल था जो कि ओ से बिलोंगिंग करता था, जिसके रियल ओनर जो थे कैटल के ओ थे, बट टी के इंस्ट्रक्शन पर ए ने उस कैटल को किसी और को बेच दिया, एंड जो ए है उस जो ओ था उसने ए को लायबल कर दिया फॉर सेलिंग ऑफ दैट पर्टिकुलर कैटल दैट बिलोंग्स टू ओ। उस केस में जो ए था उसने रिकवर किया जो भी लॉस था, और या हम लोग कह सकते हैं जो मतलब जो भी लॉस था वो कंपनसेट किसके द्वारा किया गया? टी के द्वारा। क्यों? क्योंकि ए ने जो भी एक्ट किया वो टी के इंस्ट्रक्शन पर किया, एंड एज वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड कि जो जो भी इंस्ट्रक्शन जो भी प्रॉमिस वो करते हैं कि अगर कोई भी लॉस होता है तो वो इंडेमनीफायर जो होते हैं वो कंपनसेट करेंगे लॉस को ऑफ द इंडेमनिटी होल्डर। तो सेम प्रिंसिपल फॉलो करते हुए कोर्ट ने ये हेल्ड किया था कि ए कुड रिकवर द लॉस फ्रॉम टी एज अ प्रॉमिस बाई टी टू ए फॉर एनी सच लॉस वुड बी इम्प्लाइड फ्रॉम हिज कंडक्ट। तो ये जो भी कॉन्सेप्ट कॉन्ट्रैक्ट ऑफ इंडेमनिटी का बाई फॉलोइंग द प्रिंसिपल ऑफ कंपनसेशन बाई इंडेमनीफायर टू इंडेमनिटी होल्डर, ये जजमेंट्स प्रोनाउंस किए गए थे इन दोनों लैंडमार्क जजमेंट में, बॉस्टन डिस्काउंट कंपनी लिमिटेड वर्सेस क्लार्क में इन द ईयर 1967 एंड एडम्सन वर्सेस जार्विस में इन द ईयर 1927 ऑफ द इंडेमनीफायर्स लाइबिलिटी। हियर वी अंडर दिस वी विल टॉक अबाउट द व्हाट्स द एक्चुअल टाइम व्हेन व्हेन द इंडेमनीफायर्स लाइबिलिटी कमेंस्ड और अराइजेज। सेक्शन 125 डज नॉट स्टेट द टाइम ऑफ द कमेंसमेंट ऑफ इंडेमनीफायर्स लाइबिलिटी अंडर द कॉन्ट्रैक्ट ऑफ इंडेमनिटी, एंड डिफरेंट कोर्ट्स हैव ऑब्जर्व डिफरेंट रूल्स इन दिस कॉन्टेक्स्ट। बेसिकली सेक्शन 125 जो है ऐसा कोई भी फिक्स पर्टिकुलर टाइम नहीं फिक्स किया है कि इस पर्टिकुलर टाइम पे ही जो इंडेमनीफायर्स की लाइबिलिटी होगा वो कमेंस होगा या अराइज होगा, और इसके रिलेटेड जो डिफरेंट हाई कोर्ट्स हैं एंड ऑल्सो द सुप्रीम कोर्ट गिव डिफरेंट ऑब्जर्वेशन ऑन दिस कमेंसमेंट ऑफ इंडेमनीफायर्स लाइबिलिटी। सम हाई कोर्ट्स हैव हेल्ड दैट इंडेमनीफायर्स इज नॉट लायबल अंटिल द इंडेमनिटी होल्डर हैज इनकर्ड एन एक्चुअल लॉस, एंड इन डिफरेंट जजमेंट्स एंड द डिफरेंट हाई कोर्ट्स हैव ऑब्जर्व दैट कि जो इंडेमनीफायर्स की जो लाइबिलिटी होती है वो तब तक अराइज नहीं होती, तब तक कमेंस नहीं होती जब तक कि जो इंडेमनिटी होल्डर होता है जिसे इंडेमनीफायर प्रॉमिस करता है टू कंपनसेट वो एक्चुअल लॉस इनकर ना करे, तब तक इंडेमनीफायर्स की कोई लाइबिलिटी अराइज नहीं होती है। ऐसा ऑब्जर्वेशन कुछ हाई कोर्ट्स के द्वारा देखा गया। वहीं पे अगर हम देखते हैं ओस्मान जमाल एंड सन्स वर्सेस गोपाल केस के जो ऑब्जर्वेशन है क्या ऑब्जर्व किया गया उनके उस केस में इन द ईयर 1919, वहाँ भी ये बोला गया कि जो इंडेमनिटी होल्डर होते हैं वो इंडेमनीफायर को कंपेल कर सकते हैं, उनको फोर्स कर सकते हैं कि जो भी उनके लॉस होते हैं लॉस हैं वो
उसे कंपनसेट करे बिफोर ही एक्चुअली डिस्चार्ज हिज लाइबिलिटी, मतलब जो भी उनके लाइबिलिटी है इससे पहले कि वो उस लाइबिलिटी को डिस्चार्ज करे, उस लाइबिलिटी को मतलब वो कंपनसेट, वो उससे मतलब खत्म करे कंपनसेट करके, जो कंपनसेशन जो होना चाहिए वो इंडेमनीफायर के द्वारा होना चाहिए, और जो इंडेमनिटी होल्डर है वो उन्हें इस बात के लिए कंपेल कर सकते हैं। ऐसा ओस्मान जमाल एंड सन्स वर्सेस भोपाल के केस में ऑब्जर्व किया गया था। उसके बाद अगर हम देखते हैं एक ऐसा ही एक और केस है जो इसको कॉन्ट्राडिक्ट करता है, लाइक कॉन्ट्राडिक्ट करता है या डिफरेंट ऑब्जर्वेशन जहाँ पे लिया गया। अगर हम देखते हैं केस गजानन मोरेश्वर वर्सेज मोरेश्वर मदन के केस, जो कि 1942 में जो कि डिक्लेयर किया गया था, जो कि प्रोनाउंस किया गया था, उसमें जस्टिस चावला ने एक बहुत ही सिमिलर तरह के ऑब्जर्वेशन कह सकते हैं, या लिटिल डाइवर्टेड ऑब्जर्वेशन कह सकते हैं, वो ऑब्जर्व किया गया जस्टिस चावला के द्वारा, कि जो इंडेमनिटी होल्डर होते हैं अगर वो इन कोई भी लाइबिलिटी इनकर करते हैं अपने पार्ट पे, और वो लाइबिलिटी जो इनकर कर रहे हैं वो एब्सोल्यूट है, तो उन्हें पूरा हक है, उन्हें वो पूरी तरह से इंटाइटल्ड है कि वो इंडेमनिफायर जो है उन्हें उन्हें बोल सके, उन्हें कंपेल कर सके टू सेव इंडेमनिटी होल्डर और टू सेव हिम फ्रॉम दैट लाइबिलिटी एंड टू कंपनसेट द लॉस दैट इज बीइंग फेस दैट इज बीइंग फेस्ड बाय द इंडेमनिटी होल्डर और बाय हिम। सो दिस ऑब्जर्वेशन हैज बीन मेड बाय जस्टिस चागला इन द केस ऑफ गजानन मोरेश्वर वर्सेज मोरेश्वर मदान इन द ईयर 1942, एंड दिस डिफरेंट ऑब्जर्वेशन ऑफ सिमिलर और काइंड ऑफ डाइवर्टेड हैज बीन ऑब्जर्व इन द गजानन मोरेश्वर एंड द ऑलरेडी प्रीवियस डिस्कस्ड केस, सो दैट देर इज नो एनी फिक्स पर्टिकुलर और एनी पर्टिकुलर टाइम when the indemnifier's liability is commenced or arises under the contract of indemnity. तो ये था टोटल बेसिकली एक ओवरऑल आइडिया कि कॉन्ट्रैक्ट ऑफ इंडेमनिटी क्या होता है, क्या टाइमिंग है उनके कमेंसमेंट का इंडेमनिफायर्स लाइबिलिटी के सेक्शन 125 के बारे में। तो ये एक ओवरऑल कॉन्ट्रैक्ट ऑफ इंडेमनिटी के बारे में था, और उम्मीद है आप सभी को ये वीडियो पसंद आया हो, समझ आया हो कि क्या होता है ये कॉन्ट्रैक्ट ऑफ इंडेमनिटी का कॉन्सेप्ट, जो कि इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट 1872 का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट माना जाता है अंडर सेक्शन 124। और आप सभी के इंफॉर्मेशन के लिए हम बता दें कि जल्दी ही हम इस अगले वीडियो लाने वाले हैं कॉन्ट्रैक्ट पे ही, इंडियन कॉन्ट्रैक्ट 1872 के ही एक इम्पॉर्टेंट कॉन्सेप्ट, जिसे हम जानते हैं कॉन्ट्रैक्ट ऑफ बेलमेंट के नाम से, जहाँ पे हम बात करेंगे कि बेलमेंट क्या होता है और भी डिफरेंट क्या ड्यूटीज और राइट्स होते हैं बेलर बेली, इन सभी चीज़ों के बारे में जानेंगे। सो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो, समझ आया हो, और भी ऐसे इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट और मतलब इंटरेस्टिंग कंटेंट्स इंडियन कॉन्ट्रैक्ट ऐसे रिलेटेड और डिफरेंट प्रोविजन से रिलेटेड देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, और रेगुलर नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को दबाएं। थैंक यू एवरीवन।